हेलो दोस्तों, आपका हमारे चैनल में स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में बताऊंगा, अगर आपको भी गूगल पे में ये प्रॉब्लम आ रही है कि जब भी आप अपनी दुकान में जो कोई ट्रांजैक्शन कर रहे हैं, पैसे ऐड कर रहे हैं आपके अकाउंट में, तो साउंड नहीं सुनाई दे रही, तो उसका सॉल्यूशन बताऊंगा आज की वीडियो में। तो वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल ज़ीरो टू इन्फिनिटी को सब्सक्राइब करें। चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले तो हमें अपने डिवाइस की सेटिंग है इसको ओपन कर लेना है। सेटिंग को ओपन करने के बाद जाना है हमें ऐप्स वाले सेक्शन पे। तो ऐप्स वाले सेक्शन पे जाने के बाद हमें एक ऑप्शन शो होगा मैनेज ऐप्स का, तो इस पर क्लिक कर देना है। तो जैसे यहाँ पे मैं मैनेज ऐप्स में क्लिक करता हूँ तो यहाँ से आपको अपना ऐप सर्च कर लेना है जिस ऐप में आपको प्रॉब्लम आ रही है। जैसे गूगल पे या फ़ोन पे जो भी आपका ऐप है उसको सर्च कर लीजिएगा। तो यहाँ से मैं अपने ऐप को सर्च कर लेता हूँ और उसको ओपन करता हूँ। तो ओपन करने के बाद क्या करना है, इसकी नोटिफिकेशन पे जाना है हमें। सबसे पहले स्टोरेज पे जाना है, स्टोरेज का क्लियर कैच कर देना है। स्टोरेज का क्लियर कैच करने के बाद हमें जाना है इसकी नोटिफिकेशन में। तो नोटिफिकेशन पे जाने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन होगा अलो प्लेइंग साउंड, तो इसको इनेबल कर देना है। इसको इनेबल करने के साथ साथ हमें और सारी फीचर्स को भी इनेबल कर देना है। अलो प्लेइंग साउंड का मतलब ये है, जब ट्रांजैक्शन होगी तो साउंड सुनाई देगी ट्रांजैक्शन की कि कितने की ट्रांजैक्शन हुई है। तो इसको इनेबल कर लीजिएगा। इसको इनेबल करने के बाद यहाँ से बैक आना है। बैक आने के बाद नीचे स्क्रॉल डाउन करना है, एक ऑप्शन होगा क्लियर डिफ़ॉल्ट का, इस पर क्लिक करना है। इसके बाद जाना है ऐप परमिशन में और यहाँ से सारी परमिशन वन बाय वन इनेबल कर देनी है। और ध्यान रखना है कि कोई भी परमिशन यहाँ पे डिनाई नहीं करनी है। तो सारी परमिशन इनेबल करने के बाद एक बार अपने डिवाइस को रीस्टार्ट कीजिएगा और रीस्टार्ट करने के बाद आपकी जो भी प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। तो वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।